ये मेरी चल हो गया स्टार्ट। भैया की फर्स्ट सिटिंग हुई है और भैया अभी आपका फर्स्ट सिटिंग हुआ ट्रीटमेंट क्या था भैया को बता दो। सर्वाइकल मेरा सर्वाइकल कल रात से इतना दर्द हो रहा था कि मैं आके लगातार कंटिन्यूस पानी गिरा था। हाँ। इस समय लेकिन मुझे 80% रिलीफ है। 80% भैया को अभी रिलीफ है। मेरा दर्द खत्म हो चुका है। हाँ तो मतलब अभी बिल्कुल हाँ फिट है। फिट है तो बहुत ज़्यादा पेन में सफर नहीं पेन मैं कल रात से सो नहीं पाया हूँ। 4 बजे सोया था, 3 बजे उठा तो 5 बजे उठ गया, नींद नहीं आ रही।